हेलो मिस्टर परवेश, प्लीज पिक अप द कॉल। परवेश जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आप किस काम में व्यस्त हैं जी? आपकी फोन की रिंग बज रही है। मिस्टर परवेश, प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो जी, आप जहां भी हैं कृपया कॉल उठाइए। कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। मिस्टर परवेश, प्लीज रिसीव द कॉल।